हाय दोस्तों, ये देखिए पानी वाला राइस है। और ये हमारा जो वेजिटेबल होता है इसका करी है। आलू है, टमाटो है, बैगन है और ये ड्रम स्टिक है। और ऐसा कई सब्जियां यहाँ पे मिला है, पूरा घाटों की तरह बना है। Look, are you? Kata kata ya. Maaf na kalau boleh ada boleh kan? Boleh.